भीम घर में मजे से ढोलक बजा रहा होता है और बाहर भीम की माँ पेंटिंग बना रही होती है। ढोलक की आवाज से पेंटिंग खराब हो जाता है, उसकी माँ गुस्से से अंदर जाती है और ढोलक ले लेती है। दूसरा खिलौना देकर अलमारी में ढोलक को रख देती है। अलमारी बंद करके पीछे देखती है कि वहाँ पे भीम नहीं रहता। तभी पीछे से ढोलक के बजने की आवाज आती है। अलमारी खोलकर देखती है कि भीम मजे से ढोलक बजा रहा है और ढोलक को एक ऊंची जगह रख देती है। भीम को बाहर बैठाकर एक बड़ा सा बॉल देती है और वह बाहर चली जाती है। तभी भीम को खुशहाली करने का एक दिमाग आता है और बाल को तेज से डमरू की ओर फेंकता है और बाल कमरे में चारों ओर तोड़फोड़ करने लगता है और भीम डमरू पा जाता है। इधर भीम की माँ पेंटिंग बना रही होती है और वह पेंटिंग खराब हो जाती है। वह गुस्से से कमरे के अंदर जाकर भीम को एक झूले के अंदर बैठा देती है और वह बाहर चली जाती है।